जय श्री महाकाल संतो। जीवन में देव किसके साथ हैं किसके साथ नहीं, ये समय जानता है या देव ही जानते हैं, हम नहीं जानते। एक साधारण इंसान साधारण जीवन जीने वाला, दुनियादारी में मस्त रहने वाला, दुनिया का हर काम करने वाला, सिवाय उसका नाम लेने के, वो तो बिल्कुल भी नहीं जान सकता। एक बहुत ही पुराना किस्सा है, पहाड़ों का किस्सा है। लोग बस में जा रहे थे और मौसम बहुत ही खराब था और मानो बिजली गिर रही हो सब जगह। इनको भी ऐसा लग रहा था कि मानो बस पे ही ना कहीं बिजली गिर जाए। भय भी थे बहुत। और कुछ देर आगे जाने के बाद इनको एक और सवारी मिली। एक मुसाफिर खड़ा था रास्ते में, हाथ में उसके मानो माला थी, कोई नाम जपने वाली, और माथे पे तिलक। वो भी बैठ गया बस में और मानो थोड़ा और आगे गए ये तो मानो बिजली बिल्कुल इनका पीछा कर रही हो, जैसे बिल्कुल इनके पीछे पीछे आ रही हो, ऐसे कड़क रही बस के पीछे पीछे, और मानो बस पे ही ना बरस जाए वो बिजली, ऐसा उनको एहसास हो रहा था। और बिजली का बस पे गिरना यानी कि सब खत्म, सब बस उसी समय। तो इसीलिए उन्होंने बचाने की कोशिश की, बचने की कोशिश की बहुत। लेकिन किसी एक इंसान ने नोटिस किया कि शायद ये हमने जिस इंसान को रास्ते से चढ़ाया है, उसके चढ़ने के बाद शायद ये बिजली हमारे करीब ज़्यादा आ रही है, शायद इसमें कुछ ऐसी नेगेटिविटी है, या ये इंसान बहुत ही नेगेटिव लग रहा है शायद। और देखिए, एक मालाधारी, एक टीकाधारी इंसान को भी लोग गलत समझ रहे थे और धीरे धीरे सारे बस वालों ने उसको गलत समझना शुरू कर दिया। अंत में एक जगह बस भी रोकी और ड्राइवर तक पीछे पड़ गया कि भाई इसको बाहर निकालो, ये इंसान नहीं सही है, ये हमें मरवाएगा, हम पे बिजली गिरेगी अगर ये बस में और ज़्यादा देर रहा। उस इंसान ने बहुत उनसे रिक्वेस्ट की, बहुत मिन्नत की कि भाई मुझे भी बहुत दूर जाना है और भगवान हमारे साथ है, आप चिंता ना करें भाई, कुछ नहीं होगा हम लोगों को। लेकिन किसी को उसकी बात समझ नहीं आई, सब उसके खिलाफ हो गए, क्या औरतें क्या मर्द। अंत में उसने स्वयं ही बाहर निकलने का निर्णय लिया। उसने सबको हाथ जोड़े और वो बाहर निकल गया। और उसको छोड़कर वहीं पे बस मानो 20 कदम ही आगे गई थी कि बिजली उस बस पे गिर गई। इतनी भयंकर बिजली, और सब लोग इसी समय उस इंसान ने दुख भी हुआ और कुछ समझ उसको भी नहीं आया, लेकिन उसने अपने ईश्वर को, इष्ट को, अपने देव को हाथ जोड़े और यही उसको रहा कि मैं उनकी रक्षा नहीं कर पाया, ये लोग नहीं समझ पाए। असल में उस इंसान के अंदर देव वास था। वो बहुत ही ध्यान मग्न होने वाला, ईश्वर का नाम जपने वाला और धार्मिक जगहों पर जाने वाला इंसान था। तो इस कहानी से हम यही सीखते हैं कि हमें अगर कोई यूनिटी में भी निर्णय कर रहा है, वो निर्णय सही नहीं हो सकता, जरूरी नहीं है वो सही हो, वो गलत, बहुत गलत निर्णय भी हो सकता है। इन्होंने ना ईश्वर पे विश्वास किया था, ना ही किसी और चीज पे, ना ही उस इंसान में जिसके अंदर देव का वास था। तो मेरी आप सबसे यही प्रार्थना है कि कभी किसी नाम जपने वाले का मजाक ना उड़ाएं। किसके अंदर क्या शक्ति है, क्या पावर है, कोई नहीं जानता। हर कोई अपनी शक्ति दिखाता भी नहीं है। तो अपना जो मत है वो ईश्वर पे झुका के, उस देव पे झुका के रखें और प्रार्थना करें कि हमें सद्बुद्धि दे ईश्वर सदैव, ताकि हम सदैव हर कोई भी आने वाली विपदा से हम बच सकें। जय